Mommy. I just wanna. दोस्तों, जानवर भी कभी कभी ऐसी हरकतें करते हैं जिन्हें देखकर हम भी हंस पड़ते हैं। कुछ तो इतनी क्यूट हरकतें करते हैं कि जिन्हें देखते ही रहने का मन करता है। आज हम आपके लिए एनिमल्स की ऐसी ही प्यारी और अनोखी मोमेंट्स लेकर आए हैं जिन्हें देखकर आपको उनसे प्यार हो जाएगा। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना, क्योंकि ये वीडियो बेहद इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों, ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए सबसे पहले आप उस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर बाजू वाले बेल पर क्लिक करके ऑल का ऑप्शन जरूर सिलेक्ट कर लें। सबसे पहले है कैट आइलैंड। बिल्लियों की बात की जाए तो दुनिया में काफी ऐसे लोग हैं जिन्हें बिल्लियां बेहद पसंद होती हैं। इसीलिए उन्हें अगर किसी जगह पर बिल्ली दिख भी जाए तो वे उसे सहलाने के लिए वहाँ पर रुक भी जाते हैं। अगर आपको भी बिल्लियों का बड़ा शौक है तो ये आइलैंड आपके लिए ही है, जो कि जापान में है, जिसे कैट आइलैंड के नाम से जाना जाता है। जाहिर सी बात है, इस द्वीप पर इतनी ज्यादा कैट होने के कारण ही इसका नाम ऐसा रखा गया होगा। लेकिन इतनी ज्यादा बिल्लियां यहाँ आई कैसे? तो हुआ कुछ ऐसा था कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद जो भी बिल्लियां इस द्वीप से बाहर निकल नहीं पाई थी, वे सभी अभी इधर ही हैं। दूसरे विश्व युद्ध के बाद इस द्वीप पर सिर्फ 900 लोग ही बचे थे, लेकिन आज इसमें सिर्फ 60 लोग ही हैं, जो कि बहुत कम है। लेकिन फिर भी इस द्वीप पर बहुत से टूरिस्ट या फिर बिल्लियों के शौकीन इस तरह के लोगों का आना जाना तो लगा ही रहता है, जिसकी वजह से इन बिल्लियों को खाना मिलता है। क्या आप भी इस द्वीप पर जाकर इन प्यारी बिल्लियों को देखना पसंद करेंगे? नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं। आपने अब तक बहुत से अलग अलग और बड़े ऑर्केस्ट्रा देखे होंगे, लेकिन आइए आज हम आपको दुनिया का सबसे क्यूटेस्ट ऑर्केस्ट्रा दिखाते हैं। तो आपने देखा ये तीनों भी कितने ज्यादा प्यारे हैं। क्या आप भी इस ऑर्केस्ट्रा को अपने फैमिली फंक्शन में बुलाना चाहेंगे? हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। डॉग हग। कुत्ते तो बहुत पहले से ही बुद्धिमान जानवरों में से एक माने जाते हैं दोस्तों, जिसके अब तक बहुत से उदाहरण भी आपने देखे होंगे। और उन्हीं में से एक और उदाहरण ऐसा भी है। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह ये डॉग ऑनर अपने कुत्ते को हग करना सीख रही है। यानी कि वो अपने कुत्ते को समझा रही है कि तूने अपने भाई को एक प्यारा सा हग देना होगा। तभी ये डॉग क्या करता है, आप ही देखो। Do you know? Yes, we say we're sorry. We say we're sorry. You're a good boy, Watson. कितनी प्यारी तरह से इस डॉग ने दूसरे डॉग को हग किया, जो कि देखने में बड़ा ही प्यारा लगता है। इतना ही नहीं, अब जरा इस पूडल का फोटोशूट भी देख लीजिए, जिसमें उसे उसके पहले खींचे हुए फोटो दिखाए जा रहे हैं। और ठीक उसी तरह वो डॉग पॉज भी दे रहा है, जो कि कितना प्यारा है। अगर आपके पास भी कोई डॉग है तो उसे इस तरह ट्रेनिंग देने के बारे में जरूर सोचना दोस्तों। नेक्स्ट इज स्मार्ट मंकी। बंदरों की प्रजाति कितनी ज्यादा प्राचीन है, ये बात आप सभी को पता ही होगी। इतना ही नहीं, ये बड़ी ही बुद्धिमान जानवरों में से एक भी होते हैं। इसी का एक उदाहरण आज हम इस वीडियो में भी देखने वाले हैं। अभी आप जो वीडियो देख रहे हैं उसमें साफ साफ देख सकते हैं कि बंदर पेड़ों पर से फल निकाल रहे हैं, जो कि ऊपर से बड़े ही मजबूत हैं, जिसे खाने पीने के लिए उन्हें उस फल को पहले फोड़ना होगा। यही फल अगर दूसरे किसी जानवर के हाथ लगता तो शायद वो इसे फेंक देता, लेकिन इस मंकी को देखिए, ये पत्थर से इस फल को तोड़ने की कोशिश कर रहा है, जो कि हम इंसान भी ऐसा ही करते हैं। और बहुत देर तक मेहनत करने के बाद उसे कामयाबी मिल ही जाती है। तो देखा आपने, जानवर भी अपने खाने के लिए किस हद तक मेहनत कर सकते हैं। नेक्स्ट इज कैट वॉक। आपने मॉडल्स को कैटवॉक करते तो जरूर देखा होगा, लेकिन शायद एक बिल्ली को इस तरह रैंप पर कैटवॉक करते हुए नहीं देखा होगा। लगता है ये बिल्ली उन मॉडल्स को अच्छे से कैटवॉक करना सिखाने आई है और वहीं पर बिना डरे बैठ भी गई। इसे कहते हैं असली स्वैग। बिल्ली मौसी के इस स्वैग के लिए एक लाइक तो बनता है बॉस। दोस्तों, डॉग्स तो पहले से ही प्रोटेक्टिव है। अगर आपके घर में भी आपने डॉग को पाल रखा है तो जाहिर सी बात है कि आपको ये बात पता ही होगी। लेकिन आज हम आपको कुछ अलग दिखाने वाले हैं, जो नजारा शायद ही आपने पहले देखा हो। इस वीडियो को जरा ध्यान से देखिए, जिसमें एक मम्मा डॉग अपने पपी को हाथ लगाने से भी रोक रही है। उसे लग रहा है कि वो उसके बच्चे को नुकसान पहुंचाने के बारे में सोच रहा है, लेकिन वो इंसान सिर्फ ये देखना चाहता है कि उसके पपी को अगर हम उससे दूर रखने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है। और डॉग ने क्या किया ये तो आपने देख ही लिया। इस वीडियो ने ये तो जरूर साबित कर दिया कि आखिर में माँ तो माँ ही होती है, फिर चाहे वो किसी इंसान की हो या फिर किसी जानवर की। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो का पार्ट 3 देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में हमें पार्ट 3 लिखकर जरूर बताएं।
और यार प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। तो चलिए ये भी देख लेते हैं, जिसमें ये डॉग बर्फ पर स्केटिंग करते हुए नीचे आ रहा है। इतना ही नहीं, उसे देखने पर ये भी समझ रहा है कि ये कितना खुश है। बात यहीं तक खत्म नहीं होती। फिसल कर नीचे आने के बाद ये उसी बोर्ड को फिर से ऊपर की ओर ले जाता है, जिससे वो फिर से स्केटिंग कर सके। डॉग्स को ऐसा करते देखना सच में आम बात तो नहीं है, और आपके पास भी ऐसा डॉग या फिर पेट है तो आप बेहद लकी हैं जनाब। आपका डॉग या पेट कौन सी ऐसी हरकत करता है जो आपको बेहद पसंद है, नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं। अब है काऊ। पानी पूरी खाना किसे पसंद नहीं होता, खासकर काफी सारी लड़कियों को इसे खाना पसंद होता है। जाहिर सी बात है, इंसान तो पानी पूरी खाते ही हैं, लेकिन जानवरों को भी आजकल पानी पूरी बेहद पसंद आने लगी है। मैं ये यूं ही नहीं कह रहा। इस गाय को देखिए जो कि लगातार पानी पूरी खाते ही जा रही है, जिसे देखकर लग रहा है मानो वो इन्हें काफी पसंद भी आने लगी है। ऐसा नजारा तो शायद ही कभी देखने को मिल सकता है। क्या आपने पहले कभी ऐसा नजारा देखा है? अगर नहीं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। और दोस्तों, क्या आपने कभी किसी जरूरतमंद जानवर को खाना खिलाया है? अगर हाँ तो हमें नीचे कमेंट में जरूर लिखें। आप में से किसे अभी जानवरों से संगीत सुनने का मन है? तो आ जाइए, क्योंकि अभी एक घोड़ा पियानो बजाने वाला है। आपको ये सुनने में अजीब और फनी जरूर लग रहा होगा, लेकिन ये सच बात है दोस्तों। यकीन नहीं होता तो इस वीडियो को ही देख लीजिए। इसमें ये घोड़ा अपनी नाक से पियानो बजा रहा है, जिसे देखकर हम आसानी से समझ सकते हैं कि उसे भी कितना ज्यादा मजा आ रहा है। बस इतना ही नहीं, सिर्फ घोड़े ही मजे नहीं करते, इस कुत्ते को भी इस आदमी के गाने में अपना सुर मिलाने में बड़ा मजा आ रहा है। इसे इंडियन आइडल में जरूर पार्टिसिपेट करना चाहिए। जो भी हो, ये ऐसा करते हुए बड़ा ही प्यारा लग रहा है। साथ ही इस टर्टल को भी देख लीजिए, जिसे बॉल के साथ खेलना बेहद पसंद है। किसी टर्टल को ऐसे खेलते हुए शायद ही आप में से सभी ने पहले कभी देखा हो, जो कि काफी रेयर नजारा है। बिल्ली के बच्चे यानी किटन्स, इन्हें कौन पसंद नहीं करता, क्योंकि ये होते ही इतने ज्यादा मासूम और क्यूट। ऐसे ही इनकी क्यूटनेस का एग्जाम्पल आज हम आपको दिखाने वाले हैं, जो कि देखने में बड़ा ही प्यारा लग रहा है। इस केज में देखिए, छोटे से किटन को भूख लग रही है, इसलिए वो चिल्ला रही है, लेकिन आम बिल्लियों जैसे बिल्कुल नहीं, सिर्फ अपने दो पैरों पर खड़े रहकर, जिसकी वजह से ये और भी ज्यादा प्यारी लग रही है। क्यों, सही कहना, इसके लिए एक लाइक तो जरूर बनता है। तो दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर डॉग्स को आईब्रोज होते तो वो कैसे दिखते? तो देख लीजिए इन डॉग्स को, जिन्हें उनके ऑनर्स ने आईब्रोज लगा दिए हैं, जिसमें ये बहुत ही ज्यादा क्यूट और फनी लग रहे हैं। आप में से बहुत से लोगों ने ऐसे लोगों को तो जरूर देखा होगा, जो कि कहीं पर भी उनके पसंदीदा जानवर दिखने पर उनकी कॉपी करने लग जाते हैं। लेकिन आज हम कुछ अलग देखने वाले हैं, जिसमें कुछ जानवर इंसानों की कॉपी करते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि देखने में भी बड़े प्यारे हैं और फनी लग रहे हैं। ये सच में अमेजिंग है। इसके लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों। सबसे पहले है स्मार्ट डॉग। डॉग भी बहुत होशियार होते हैं जनाब। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि एक डॉग डाइनिंग टेबल पर रखे खाने को किस तरह खा रहा है, जो कि देखने में बड़ा ही प्यारा भी लग रहा है। इतना ही नहीं, ऐसा ही एक और वीडियो भी है जो कि और भी खास है, जिसमें ठीक उस तरह टेबल पर खाना रखा है जिसे ये डॉग खाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये खुद इतना छोटा है कि उस खाने तक पहुंच ही नहीं पा रहा। लेकिन बाद में उसने क्या किया, ये आप ही देख लीजिए। जी हाँ, उसने अपना दिमाग चलाया और खुद की हाइट किस तरह बढ़ सकती है उसके बारे में सोचा, और आखिर में उस टेबल तक पहुंच भी गया। इसके इस हरकत को देखकर हमें इस पर चिल्लाने का मन भी नहीं करेगा, क्योंकि ये इतना प्यारा जो है। दोस्तों, इस डॉग की होशियारी के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको इन जानवरों में से कौन सा मोमेंट सबसे ज्यादा प्यारा लगा, हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं। और ये वीडियो बनाने में हमें काफी ज्यादा मेहनत लगती है दोस्तों, तो एक लाइक जरूर कर दें। धन्यवाद। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, वीडियो के नीचे लाल बटन है उसे दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, और बाजू वाले बेल पर क्लिक करके ऑल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिए। प्लीज सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। धन्यवाद।